session we are going to do amalgamation of two sole traders into a LLP. Okay, we have furthermore questions jahan pe ek partnership firm hai aur sole trader hai wo milke LLP kar rahe hai, but in the previous session we did all the steps related to amalgamation of sole trader into LLP. So based on that steps you can refer that steps and journal entry in the previous session, and we'll start with question number 9. A and B carry on independent business in provisions, and their position as on 31st December 17 are reflected in the balance sheet given below. A or B ka aapko balance sheet diya hua hai, sundry creditors for purchases, sundry creditors for expenses, bills payable, capital account on the asset side, stock in trade, sundry debtors, cash at bank, cash in hand, furniture and fixture and investment. Both of them want to form an LLP from 1/1/2018 on the following understanding. The capital of the LLP would be rupees 3 lakhs, which would be contributed by them in the ratio 2:1. The assets of the individual business would be evaluated by C at which values the LLP will take over them, and the value would be adjusted against the contribution due by A and B. C gave his valuation report as follow. Assets of A: stock in trade would be written down by 15%, portion of sundry debtors amounting to 9000, estimated unrealizable, not to be assumed by the LLP, furniture and fixtures to be valued at 2000, and investment to be taken over at market value of 1000. Assets of B: stock to be written up 10%, sundry debtors to be admitted at 85% of their value, and the rest of the assets to be assumed at their book values. The LLP is not to assume any creditors other than the dues on account of purchases made. You are required to pass necessary journal entry in the books of A and B. Also prepare the opening balance sheet of LLP as on 1/1/2018. Okay, so ये आपका पूरा amalgamation का sum हो गया. यहाँ पे आपको we'll go by the step to steps के कैसे करना है. सबसे पहले तो ये check कर लो कि जो आपके proprietorship firm है ये A और B का, उसका बैलेंस शीट का डेट एंड वो अमालगमेशन का डेट, दैट इज डिसॉल्यूशन का डेट एंड अमालगमेशन का डेट इज सेम. सो यस, इट इज 31st December 17 और 1/1/18 को अमालगमेट हो रहा है. सो द डेट्स इज सेम, तो बैलेंस शीट को कोई एडजस्ट करने की जरूरत नहीं है. सो स्टार्टिंग विद स्टेप 1 क्या था अपना, विल कैलकुलेट पीसी. यहाँ पे पीसी के लिए और कोई बेसिस नहीं दिया है कि पीसी का अमाउंट इतना है या उतना है. आपको जो फर्स्ट लाइन दिया था वो कैपिटल, दैट इज अमाउंट ऑफ कैपिटल इन द LLP. That is not the amount of PC. So for calculating PC, we will do assets minus liability. So starting with the working note, guys, I have prepared the format. पहले journal आता है, फिर मतलब all the required things. So दोनों का journal, फिर balance sheet के लिए उसका schedules भी बनेगा, and then आपका working note आता है. PC is actually a working note. In exam, आप पहले PC का working कर लोगे, फिर required part करोगे, तो भी चल जाएगा, कोई problem नहीं है. So यहाँ पे मैंने PC का calculation के लिए format बनाया हुआ है. पर्टिकुलर्स ए और बी का जो भी है तो साथ में करते जाएंगे. सो स्टार्टिंग विद द पीसी, फर्स्ट हम लोग लिखते हैं असेट्स टेकन ओवर. सिर्फ वही असेट्स जो टेक ओवर हुए हैं, और वो भी कौन से वैल्यू पे, अग्रीड वैल्यू. ओके, जो असेट्स टेक ओवर हुए हैं बट अग्रीड वैल्यू पे लेने का. सो आपको पहले असेट्स ए का करते हैं. स्टॉक इन ट्रेड इज टू बी रिटर्न डाउन बाई 15%. तो फर्स्ट आई वुड टेक स्टॉक. ए का स्टॉक कितना है, 1,70,000. तो 1,70,000 एंड इट इज रिटर्न डाउन बाय 15%, मतलब माइनस 15% कर लो. तो 1,70,000 माइनस 15% इज 144,500. उसके बाद दिया था पोर्शन ऑफ सन्ड्री डेटर्स अमाउंटिंग टू 9,000, एस्टिमेटेड अनरियलाइजेबल एंड नॉट टू बी अज्यूम बाय LLP. मतलब आउट ऑफ द 89,000 ऑफ डेटर्स ऑफ ए, गाइस सिर्फ ए का देखना, उसमें से 9,000 का लग रहा है कि पैसा नहीं आएगा, तो LLP उसको टेक ओवर नहीं कर रहा है. तो LLP सिर्फ कितना डेटर्स ले रहा है, 80,000 का. सो यहाँ पे आ जाएगा आपका सन्ड्री डेटर्स, इज अज्यूम टू बी अनरियलाइजेबल. नेक्स्ट, फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स इज टू बी वैल्यूड एट 2,000. सो आपके पास उस ऊपर फर्नीचर फिक्स्चर्स दिया है, फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स दैट इज 2,000, एंड इन्वेस्टमेंट इज टू बी टेकन एट मार्केट वैल्यू ऑफ 1,000.
सो यहाँ पे आपका आ जाएगा इन्वेस्टमेंट 1000, इतने एसेट्स आए। उसके अलावा देखो यू हैव स्टॉक, यू हैव डेटर्स, कैश इन बैंक एंड कैश इन बैंक एंड कैश इन हैंड बाकी है गाइज, उसका कोई अग्रीड वैल्यू नहीं होता क्योंकि कैश इज कैश, तो वो दोनों तो एज इट इज आप कॉपी कर लोगे, कैश एट बैंक एंड कैश इन हैंड। ए का कैश एट बैंक इज 13,000 एंड कैश इन हैंड इज 987। सो देखो स्टॉक आ गया, डेटर्स आ गया, कैश बैंक, कैश बैंक आ गया, फर्नीचर आ गया, इन्वेस्टमेंट आ गया। सो ऑल असेट्स आर टेकन ओवर, असेट्स का टोटल करो 144,500 प्लस 80 प्लस 2000 प्लस 1000 प्लस 13,000 प्लस 987, दैट वाज 987, 241,487 आ जाएगा। ये हो गया असेट्स टेकन ओवर ऑफ ए, लेस लायबिलिटीज ले लेंगे। अभी लायबिलिटीज कौन सा लेना है, जो टेक ओवर किया है, तो लायबिलिटीज टेकन ओवर एंड ये भी आएगा आपका अग्रीड वैल्यू। इफ दे डोंट गिव यू अग्रीड वैल्यू देन यू विल टेक द बुक वैल्यू। नाउ लायबिलिटीज यू हैव थ्री, एक तो क्रेडिटर्स फॉर परचेज है, एक क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंस है और एक बिल्स पेएबल है। बट लास्ट पॉइंट में देखो क्या दिया था, द एलएलपी इज नॉट टू अज्यूम एनी क्रेडिटर्स अदर देन द ड्यूज ऑन अकाउंट ऑफ परचेजेस मेड। मतलब वो लोग सिर्फ वही क्रेडिटर्स लेके जाने वाले हैं जो परचेज के वजह से है, नॉट फॉर द एक्सपेंसेस। सो इफ द क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस जो आपको दिया है वो टेक ओवर नहीं हो रहा है, बिकॉज वो लोगों ने क्लियरली दिया है कि नॉट टू अज्यूम एनी क्रेडिटर्स अदर देन ड्यू ऑन अकाउंट ऑफ परचेज। सो एक्सपेंसेस वाला टेक ओवर नहीं होगा, परचेजेस वाला होगा। बिल्स पेएबल होगा, येस बिल्स पेएबल इज जनरली ड्यू टू परचेजेस ओनली, तो वो भी हम लोग टेक ओवर करेंगे। सो यहाँ पे आ जाएगा क्रेडिटर्स फॉर परचेजेस, उसका अग्रीड वैल्यू दिया है नहीं दिया, सो कौन सा ले लेने का, बुक वैल्यू। सो दैट इज 110,000 एंड विल ऑल्सो टेक बिल्स पेएबल, ब्रैकेट में यू कैन राइट अज्यूम, ये क्या दिया था, ड्यूज ऑन अकाउंट ऑफ परचेजेस, तो आई कैन से अज्यूम ऑन अकाउंट ऑफ परचेजेस, परचेज की वजह से मुझे ये बिल्स पेएबल आया है, ऐसा मैं अज्यूम कर रही हूँ, क्योंकि जनरली बिल्स पेएबल आर ड्यू टू किसको, बिल्स पेएबल इज पेएबल टू अवर क्रेडिटर्स एंड क्रेडिटर्स आर ड्यू टू परचेजेस। सो जनरली बिल्स पेएबल आर ट्रेड बिल पेएबल, सो बिल्स पेएबल इज 12,500। सो दिस इज योर टोटल ए ऑफ असेट्स, लाइबिलिटीज का टोटल करो 110,000 प्लस 12,500, 122,500, ये बी आ गया एंड दैट विल गिव यू पी सी ए माइनस बी माइनस 241,487, सो इट कम्स टू 118,987। गाइस ये समझ में आया, इजी, असेट्स टेकन ओवर लो अग्रीड वैल्यू पे, लायबिलिटी टेकन ओवर लो अग्रीड वैल्यू पे, एंड अगर अग्रीड वैल्यू नहीं लिया तो बुक वैल्यू दे दो। चलो सिमिलरली बी का करो, बी का क्या दिया है, स्टॉक इज टू बी रिटर्न अप बाय 10%। गाइस प्लीज रीड द क्वेश्चन वेरी केयरफुली, ऐसे सिली मिस्टेक्स मत कर देना। अप करना है तो 98,000 प्लस 10% होगा, सो 107,800। उसके बाद दिया है संडे डेटर्स इज टू बी एडमिटेड एट 85%, मतलब उसका जो वैल्यू है उसका सीधा 85% कर लो, 37,000 इट इज एडमिटेड एट 85%, मतलब 37,000 इंटू 85% डेटर्स इज 31,450। नेक्स्ट रेस्ट ऑफ द असेट्स टू बी अज्यूम्ड एट बुक वैल्यू, तो जो वैल्यू दिया है वही ले लो। सो नेक्स्ट फर्नीचर का दिया है 1766, इन्वेस्टमेंट नहीं है, कैश एट बैंक इज 7,500 एंड कैश इन हैंड इज 234। सिमिलरली फॉर लाइबिलिटीज, क्रेडिटर्स फॉर परचेज का अग्रीड वैल्यू नहीं है तो बुक वैल्यू 47,000, क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस तो लेना नहीं है और बिल्स पेबल है नहीं तो डैश। चलो टोटल करो इसका भी, 107,800 प्लस 31,450
plus 1766 plus 7500 plus 234. So that comes to 148750. Liability is 47,000. तो इसमें से 47,000 माइनस कर दो, सो डेट कम्स टू 101750. इतना हुआ गाइस. अभी देखो आपको क्या बोला था, रीड द पॉइंट नंबर वन. द कैपिटल ऑफ एल एल पी वुड बी 3 lakhs विच वुड बी कॉन्ट्रीब्यूटेड बाई देम इन द रेशियो 2:1. अभी यहाँ पे देखो, ए का इतना असेट्स टेक ओवर किया, इतना लाइबिलिटी टेक ओवर किया, इतना उसको पी सी मिलेगा. पी सी वुड बी इन फॉर्म ऑफ कैपिटल इन द एल एल पी. सो ए का एल एल पी के अंदर इतना कैपिटल दिखेगा. सिमिलरली बी के इतने असेट्स लिए, इतना लाइबिलिटीज लिया, इतना नेट असेट्स आया, तो इतना उसको पी सी मिल रहा है. मतलब बी का इतना कैपिटल दिखेगा इन एल एल पी, बट दे वॉन्ट दिस कैपिटल इज टू बी एडजस्टेड. वो लोग ने क्या बोला है, द कैपिटल शुड बी इन द रेशियो 2:1. और नीचे भी ये दिया था, सेकेंड पॉइंट, द असेट्स ऑफ द इंडिविजुअल बिजनेस वुड बी इवेल्युएटेड बाई सी एट विच वैल्यू द एल एल पी विल टेक देम ओवर एंड द वैल्यू वुड बी एडजस्टेड अगेंस्ट द कॉन्ट्रीब्यूशन ड्यू बाई ए एंड बी. मतलब ये दोनों का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है, इन लोगों का जो कैपिटल है उसके सामने वो एडजस्ट करना है. सो नाउ आई वुड से कैपिटल इन एल एल पी इन द रेशियो 2:1 कितना होना चाहिए था. सो टोटल 3 lakhs है, तो 2:1 ए और बी का करोगे, सो इट वुड बी 2 lakhs एंड 1 lakh. गाइज यू कैन ऑल्सो प्रिपेयर द टोटल का कॉलम ओवर हियर. अगर आप चाहो तो टोटल का कॉलम बना सकते हो, बिकॉज दैट विल हेल्प अस वेल प्रिपेयरिंग द बैलेंस शीट, क्योंकि आपको टोटल टोटल फिगर्स डालना है. तो एक काम करते हैं, टोटल का भी फिगर्स लिख देते हैं. तो 144,500 प्लस 107,800, तो ये हो जाएगा 252,300, देन 80,000 प्लस 31,450, 1,11,450, 1,11,000, फिर 2,000 प्लस 1,766, 3,766, दिस इज 1,000, 13,000 प्लस 7,500, इट इज 20,500, 987 प्लस 234, 1,221. ये टोटल, या तो इसका टोटल करो या दोनों का कर दो, तो ये दोनों का ही कर लेती हूँ मैं. 241, 487 प्लस 241, 487 प्लस 148,750, सो दैट इज 390,237. नाउ दिस इज 1,10,000 प्लस 47,000, 1,57,000, दिस इज 12,500. ये टोटल प्लस 12,500, 1,69,500. और ये पीसी, इसमें से ये माइनस कर दो तो भी ये दोनों का टोटल सेम ही आएगा. माइनस 390,237, सो इट इज 220,737, दैट इज़ अ टोटल पीसी. और ये टोटल कैपिटल कितना था, 3 lakhs, विच इज़ डिवाइडेड इन द रेशियो 2:1, 2 lakh 1 lakh. अभी देखो, इसका कैपिटल होना चाहिए 2 lakhs, बट उसका एज पर पी सी कैलकुलेशन पार्टनर्स कैपिटल कितना आ रहा है, 1,18,000, मतलब कम आ रहा है. सो मिस्टर ए विल बी रिक्वायर्ड टू ब्रिंग कैश इन द बिजनेस. एंड बी का कैसे हो रहा है, हिज कैपिटल इज 1 lakh, बट ओवर ईयर हिज पी सी कमिंग इज 1,01,750, सो उसका एक्सेस है. तो मिस्टर बी विल विदड्रॉ कैश फ्रॉम द बिजनेस. सो यहाँ पे कैसे हो जाएगा, देखो, कैश इंट्रोड्यूस, इसके लिए इंट्रोड्यूस होगा. तो देखो, 2 lakhs माइनस 118,987, सो ए विल बी रिक्वायर टू इंट्रोड्यूस 81,013 इन द बिजनेस. क्योंकि देखो, इतना तो उसका असेट्स माइनस लाइबिलिटी का बैलेंस आ रहा है. देखो, ये असेट्स माइनस लाइबिलिटी, तो इतना तो उसका कंसिडरेशन हो ही रहा है, बिकॉज मिस्टर ए अपने नेट असेट सरेंडर कर रहा है एल एल पी को. तो उसके सामने ही इज गेटिंग दिस मच कैपिटल, 118,987, बट एक्चुअली उसका कैपिटल एज पर अग्रीमेंट कितना होना चाहिए, 2 lakhs. सो कैपिटल बढ़ाना है आपको, बढ़ाने के लिए ही विल रिक्वायर टू ब्रिंग 81,013 रुपीज इन कैश. सिमिलरली बी का
एक्स्ट्रा कैपिटल है. सो कैश विड्रॉल, तो वी का कैश विड्रॉ कितना हो जाएगा 1750. इतना बी कैश विड्रॉ कर लेगा बिकॉज उसका एक्सेस कैपिटल है. गाइस ये समझ में आ रहा है, जिसका कम है कैपिटल उसको पैसा लेके आना है, जिसका एक्स्ट्रा कैपिटल वो पैसा लेके जाएगा ताकि उन दोनों का कैपिटल 2 लाख और 1 लाख बन जाए जो अग्रीमेंट में दिया है. अगर ये पॉइंट नहीं दिया होता वी वुड हैव नॉट डन दिस. अगर कुछ नहीं बोला होता तो पार्टनर्स कैपिटल यही होता है एलएलपी में, बट क्योंकि बोला है तभी आपको ये करना है. इज दैट क्लियर? सो ये तो हो गया. नाउ वील स्टार्ट विद द नेक्स्ट स्टेप, दैट इज जर्नल एंट्री इन द बुक्स ऑफ सोल ट्रेडर, दैट इज ए एंड बी. तो पहले चलो जर्नल स्टार्ट करते हैं. ओके, वील स्टार्ट विद द जर्नल ऑफ मिस्टर ए, सॉरी मिसेस ए. सो सबसे पहले हम लोग ने जर्नल में क्या देखा था कि बैलेंस शीट डेट तो सेम है. सो विल स्टार्ट क्लोजिंग अप अ बैलेंस शीट ऑफ मिसेस ए. पहले तो पहले पूरा बैलेंस शीट क्लोज कर दो फिर आगे की एंट्रीज कर दिए. सो स्टार्टिंग होता है असेट्स से. सारे असेट्स कहाँ पर ट्रांसफर हो जाएंगे? रियलाइजेशन अकाउंट में. सो योर फर्स्ट एंट्री वुड बी रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट. गाइस वी हैव डिस्कस्ड द एंट्रीज इन द प्रीवियस सेशन. रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू ऑल द असेट्स अकाउंट. असेट्स का डेबिट बैलेंस है, यू नीड टू क्लोज देम बिकॉज मेसेज ए इज गेटिंग क्लोज. तो असेट्स को सबको क्रेडिट करते जाओगे. एंड कौन से वैल्यू पे? अग्रीड क्या बुक वैल्यू. सो स्टॉक 1,70,000 था जिसका अग्रीड वैल्यू 15% कम था, तो आप 1,70,000 पे ही क्लोज करोगे वरना वो बैलेंस बच जाएगा. सो टू स्टॉक अकाउंट. सो विल टेक द बुक वैल्यूज, वरना अगर आप और कोई वैल्यू लोगे तो वो क्लोज ही नहीं होगा. सो यू नीड टू क्लोज, तो जो बैलेंस शीट वैल्यूज है वही उस पर क्लोज करो. टू सन्ड्री डेटर्स अकाउंट 89,000. टू कैश एट बैंक अकाउंट 13,000. टू कैश इन हैंड अकाउंट 987. टू फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स अकाउंट 2750. एंड टू इन्वेस्टमेंट्स अकाउंट 513. गाइज यू नीड नॉट टोटल दिस, क्योंकि आपने बैलेंस शीट की सारे असेट्स ले लिए हैं, तो जो असेट्स का टोटल होगा वही यहाँ पे टोटल आ जाएगा. सो इट कम्स टू 2,76,250. ये समझ में आया? सो सारे असेट्स गए, बैलेंस शीट का आधा खत्म हो गया जो सारा हम लोग ने एक अकाउंट में डाल दिया, विच इज़ योर रियलाइजेशन अकाउंट. जर्नल है तो नरेशन लिखना पड़ता है. बीइंग असेट्स ट्रांसफर्ड टू रियलाइजेशन अकाउंट. ठीक है, चलो उसके बाद क्या करेंगे? कमिंग ऑन द लायबिलिटीज, तो जो लायबिलिटीज है दैट ऑल्सो ट्रांसफर्ड टू रियलाइजेशन अकाउंट. तो लायबिलिटीज का क्रेडिट है तो उसको ट्रांसफर करने के लिए डेबिट और रियलाइजेशन क्रेडिट. सो नेक्स्ट वुड बी सन्ड्री क्रेडिटर्स फॉर परचेजेस अकाउंट डेबिट. नेक्स्ट सन्ड्री क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट. ये क्रेडिटर्स को क्लोज करना है तो सबको डेबिट कर दो, लाइबिलिटीज को डेबिट कर दो. बिल्स पेएबल अकाउंट डेबिट टू ऑल द लाइबिलिटीज आर ऑल्सो ट्रांसफर टू रियलाइजेशन अकाउंट एट देयर बुक वैल्यूज, दैट इज बैलेंस शीट वैल्यूज. सो दिस इज 1,10,000. This is 750 and 12,500. So ये total करो कितना आ रहा है? 1,10,000 plus 750 plus 12,500. So that comes to 123,250.
ये तो हो गया आपका लायबिलिटीज, नरेशन बीइंग लायबिलिटीज ट्रांसफर्ड टू रियलाइजेशन अकाउंट. ये समझ में आया? सो लास्ट अभी आपके बैलेंस शीट में ए का बैलेंस शीट क्लोज होने के लिए क्या बाकी है? सो दैट इज द कैपिटल ऑफ 1,53,000. गाइज वो कैपिटल कहीं पे क्लोज नहीं होता क्योंकि कैपिटल कैपिटल अकाउंट में ही जाता है. सो आई कैन नॉट पास एंट्री एज कैपिटल अकाउंट डेबिट टू कैपिटल अकाउंट क्योंकि वो कैपिटल अकाउंट में ओपनिंग बैलेंस देखेगा एज बैलेंस ब्रॉट डाउन. सो विल नॉट पास दिस एंट्री क्योंकि वो एनीवेज दैट गोज टू कैपिटल अकाउंट. सो योर बैलेंस शीट इज डन. बैलेंस शीट होने के बाद वी रिकॉर्ड पीसी क्योंकि अगर बिजनेस क्लोज करना है तो परचेज कंसिडरेशन तो देना पड़ेगा ओनर्स को. सो रिकॉर्डिंग पीसी. अभी पीसी आप लाओगे किससे? तो पीसी आप लाओगे न्यू फॉर्म से. न्यू फॉर्म कौन है आपका? एलएलपी. तो नाम आपको दिया है ए एन बी एलएलपी. सो ए एन बी एलएलपी अकाउंट डेबिट एंड दिस पीसी विल बी क्रेडिटेड टू रियलाइजेशन अकाउंट. दिस वुड बी एज गुड एज इनकम रिसीव्ड. ओके बीइंग purchase consideration due from new firm. नए फॉर्म से पी सी ड्यू हुआ. अभी ये पी सी कितना था? तो गाइज हम लोग ने वर्किंग नोट बनाया है जिसमें पी सी आ रहा है आपका 118,987. वो कैश वाला फिगर मत देना, कैश कॉन्ट्रीब्यूशन या कैश इंट्रोडक्शन वाला. वो तो 2 lakhs का कैश करने के लिए उतना कैश लेके आए थे. बट पीसी कितना था? असेट्स माइनस लायबिलिटी करके, तो दैट इज 118,987. ये आ गया आपका पीसी. तो इतना रियलाइजेशन में परचेज कंसिडरेशन भी आ गया. बट नाउ देयर वाज एडजस्टमेंट नंबर डी वेयर दे से एलएलपी इज नॉट गोइंग टू टेक ओवर द क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस. एलएलपी इज ओनली गोइंग टू टेक ओवर क्रेडिटर्स फॉर परचेजेस. सो ये क्रेडिटर्स फॉर परचेज और ये बिल्स पेबल तो टेक ओवर हो रहा है, बट ये जो एक्सपेंस है वो टेक ओवर नहीं हो रहा है. और जो एक्सपेंस को मतलब क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस था वो अपने रियलाइजेशन में क्रेडिट कर दिया है. बट क्या अभी वो जाने वाला है एलएलपी के पास? नहीं. तो अभी वो रियलाइजेशन से निकल के कैपिटल में चला जाएगा. सो योर नेक्स्ट एंट्री वुड बी रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू कैपिटल अकाउंट. और इसका अमाउंट कितना था? 750. तो ये कैपिटल में चला जाएगा 750. यू कैन इवन राइट ओवर हियर एज एज कैपिटल अकाउंट क्योंकि प्रोप्राइटर है तो उसका हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं टू एज कैपिटल अकाउंट. ये समझ में आया? तो अभी यहाँ पे नरेशन लिख दो. बीइंग लायबिलिटीज not taken transferred to capital. okay, capital में वो liabilities transfer कर दिया. कौन सा liability? ये 750 जो expenses जो realization में credit किया था वो realization के debit किया और capital में transfer कर दिया. so guys यहाँ तक हो गया. so जो अपना एक extra adjustment था वो creditors वाला that is also done. so finally जो रियलाइजेशन का प्रॉफिट या लॉस आएगा दैट वुड बी ट्रांसफर टू कैपिटल अकाउंट. सो अभी रियलाइजेशन के प्रॉफिट लॉस के लिए यू कैन प्रिफेर अ रफ टी फॉर्मेट और या फिर आप कैलसी पे भी कर सकते हो प्लस माइनस या सीधा सीधा रफ फटाफट बना लो. तो यहाँ पे देखो फर्स्ट एंट्री में डेबिट हुआ है 276,250. फिर सेकेंड एंट्री में क्रेडिट हुआ है 123,250. थर्ड में वापस क्रेडिट हो रहा है 118,987. फोर्थ में डेबिट हुआ है ये इसका लायबिलिटी जो रिवर्स किया था वो 750. तो चलो बैलेंस निकालो कौन सा आ रहा है. 123,250 मैं क्रेडिट साइड का टोटल कर रही हूँ पहले. 118,987 माइनस 276,250 माइनस 750. सो गाइज नेगेटिव में जा रहा है तो मेरा यहाँ पे बैलेंस आ रहा है 34,763. मतलब माय डेबिट इज मोर देन माय क्रेडिट. सो ये साइड बैलेंस आ रहा है दैट बिकम्स योर लॉस. ओके सो इसको लॉस को आप ट्रांसफर करोगे कैपिटल अकाउंट में.
सो रेंट्री क्या हो जाएगा, रियलाइजेशन क्रेडिट हो रहा है तो कैपिटल को डेबिट हो जाएगा. एंड देखो जनरली कैसे होता है कि प्रॉफिट होता है तो कैपिटल में ऐड होता है क्रेडिट, एंड लॉस होता है तो कैपिटल में डेबिट, दैट इज योर नॉर्मल अकाउंट. सो यहाँ पे कैपिटल में डेबिट कर देंगे, दैट इज योर एंट्री नंबर 5 इज कैपिटल अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन अकाउंट 34763. ओके, नरेशन बीइंग लॉस ऑन रियलाइजेशन ट्रांसफर टू कैपिटल. सो नाउ रियलाइजेशन अकाउंट इज क्लोज, तो ये आपका रियलाइजेशन अकाउंट क्लोज हो गया. उसके बाद आपका बचा कौन सा, देखो असेट्स क्लोज करके रियलाइजेशन में गए, लायबिलिटीज क्लोज करके रियलाइजेशन में गया, एक एलएलपी का अकाउंट खुला है, रियलाइजेशन रियलाइजेशन और कैपिटल का अकाउंट खुला है. रियलाइजेशन ऑलरेडी क्लोज होके कैपिटल में चला गया, सो नाउ यू हैव टू अकाउंट्स लेफ्ट विच इज योर कैपिटल एंड वो एलएलपी का अकाउंट. नाउ यू विल रिसीव द पीसी फ्रॉम दैट एलएलपी, एलएलपी से आपको पीसी मिल रहा है. सो योर लास्ट एंट्री, देखो ये पीसी ड्यू हुआ था, यहाँ पे देखो बींग परचेज कंसिडरेशन ड्यू, तो ड्यू हुआ तो पैसा मिलेगा भी, बट वो मिलेगा कैसे, कैपिटल में मिलेगा. सो योर लास्ट एंट्री वुड बी इज कैपिटल अकाउंट डेबिट टू ए एंड बी एलएलपी अकाउंट. अगर आपको एंट्री में कंफ्यूजन भी हो रहा है तो आप ऐसे याद रख सकते हो, एएलपी डेबिट हुआ था, ड्यू हुआ था तभी, अभी मिला तो क्रेडिट हो गया. एंड पीसी का कितना मिला, 118987. सो देखो एलएलपी डेबिट एलएलपी क्रेडिट क्लोज बीइंग पीसी रिसीव्ड, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो सेटल्ड इन कैपिटल अकाउंट. ओके, एंड आफ्टर दिस योर कैपिटल अकाउंट शुड ऑल्सो गेट टैली. ओके, तो चलो कैपिटल अकाउंट का अगर समझ लो, मैं उसका भी रफ टी बना के आपको दिखा रही हूँ, वैसे तो आप कैलसी पे भी कर सकते हो. कैपिटल का सबसे पहले ओपनिंग को नहीं भूलने का, जो ओपनिंग था 153 क्रेडिट साइड पे आ जाएगा क्योंकि लाइबिलिटीज में लिखा है. उसके अलावा यहाँ पे देखो कैपिटल में क्या हुआ है, सो यहाँ पे कैपिटल में क्रेडिट हुआ था 750, कैपिटल डेबिट हुआ है 34763 एंड वापस डेबिट हो रहा है 118987. तो इसके बाद ये टैली होना चाहिए आपका. सो दिस इज 153750, इसका टोटल कर लो 34763 प्लस 118987. सो दिस इज ऑल्सो कमिंग टू 153750. सो आपका कैपिटल अकाउंट क्लोज हो गया, मतलब असेट्स क्लोज होके रियलाइजेशन, लाइबिलिटी क्लोज हो गया रियलाइजेशन, रियलाइज अभी क्लोज हुआ पीसी आया, एलएलपी टू रियलाइजेशन, रियलाइजेशन क्लोज होके कैपिटल, एंड फाइनली जो भी पीसी था वो कैपिटल में रिसीव कर दो, एलएलपी भी खत्म एंड आपका कैपिटल अकाउंट भी क्लोज हो जाएगा. कैसे समझ में आया, सो सिंपल बेसिक यही एंट्रीज आपको करनी है, सिर्फ अमाउंट्स डालते जाना है. चलो समझाइए, नाउ विल स्टार्ट विद द जर्नल ऑफ मेसर्स बी. गाइस द जर्नल वुड बी सेम, सिर्फ आपके नंबर्स चेंज होते जाएंगे. सो विल डू दिस क्विकली, फर्स्ट असेट्स को क्लोज करो, तो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट टू स्टॉक इन ट्रेड अकाउंट टू सन्ड्री डेटर्स अकाउंट टू कैश एट बैंक अकाउंट टू कैश इन हैंड अकाउंट टू फर्नीचर एंड फिक्सचर्स अकाउंट. सो ये सारे असेट्स आ गए. चलो असेट्स का अमाउंट लिखते जाओ, 98,000 बुक वैल्यू पे क्लोज करोगे क्योंकि क्लोज करना है, 37,000 7,500 234
1766 और इसका बैलेंस शीट का टोटल ही आ जाएगा 144500 क्योंकि सारे एसेट्स आपने टेक ओवर किए. ओके गाइज, नाउ द योर नरेशन वुड बी सेम, सो मैं वापस नहीं लिख रही हूँ, दैट यू कैन जस्ट कॉपी बींग असेट्स ट्रांसफर टू रियलाइजेशन, बट यू हैव टू राइट द नरेशन, वो स्किप नहीं करना है. लाइबिलिटीज क्लोज करो, सन्ड्री, क्रेडिटर्स फॉर परचेजेस अकाउंट डेबिट, $47,000 सन्ड्री क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट $2,000, इसमें बिल्स पेएबल तो है नहीं, and this will be also transferred to realization account. So amount कितना है 47 and 2000, so 49,000. चलो narration being liability transfer to realization account. Okay, third, so अभी PC लेना है किससे, ANB LLP से, ENB LLP account debit, उनसे due हो रहा है and this due will record in realization account. Guys, the entries are same as like messers A. So that is why I am doing very quickly, क्योंकि वो same to same है, सिर्फ numbers change होते जा रहे हैं. ANB मतलब messers B के लिए PC कितना था, तो B का PC था 101750, that we have done in our working note. So ये इसका PC आ गया, being purchase consideration due from new firm. उसके बाद before closing the accounts, पहले तो जो creditors for expenses takeover नहीं होने वाले थे, that you will transfer to capital. So capital में transfer करना है. अभी liabilities को आपने realization में credit किया था, वो realization से निकल के वो capital में जाने वाला है, तो realization debit same which we have done. So liabilities को निकालो realization से, वो creditors for expenses वाला सारा liability नहीं. So realization account debit टू, और ये कौन लेके जाएगा, बी. सो बी इज कैपिटल अकाउंट. गाइस यहाँ पे भी जो बी का ओपनिंग कैपिटल है 95,500, वो ओपनिंग दिखेगा, सो दैट आई हैव नॉट ट्रांसफर, क्योंकि दैट इज ट्रांसफर टू कैपिटल इटसेल्फ. सो ये क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस इसका कितना है 2000, सो 2000 चला जाएगा कैपिटल में, बीइंग क्रेडिटर्स फॉर एक्सपेंसेस नॉट टेकन ओवर, ट्रांसफर टू कैपिटल अकाउंट. उसके बाद यू क्लोज योर रियलाइजेशन अकाउंट. देखो रियलाइजेशन में असेट्स आ गए, लाइबिलिटीज आ गए, जो लाइबिलिटी नहीं आना था वो हम लोग ने कैपिटल वाले को दे दिया, एंड पीसी भी जो रिकॉर्ड करना था वो हो गया. सो योर रियलाइजेशन वर्क इज डन, सो यू क्लोज योर रियलाइजेशन अकाउंट. अगेन वी कैन प्रिपेयर अ रफ अकाउंट, और गाइज वी कैन प्रिपेयर, वी कैन डू द ऑन द कैलसी ऑल्सो. देखो कैलसी पे कैसे कर सकते हो, जहाँ जहाँ पे रियलाइजेशन है कोई भी एक साइड पकड़ो जिसको ऐड करते जाओ, एंड समझ लो मैं डेबिट को ऐड कर रही हूँ तो क्रेडिट को माइनस करते जाओ, तो समझ लो यहाँ पे डेबिट को ऐड कर रही हूँ 144,500, ये क्रेडिट हुआ तो माइनस कर दूंगी माइनस 49,000, वापस क्रेडिट हुआ तो क्या करोगे माइनस माइनस 101750, एंड अभी डेबिट हुआ है तो डेबिट को ऐड करोगे प्लस 2000, तो आपको नेगेटिव 4250 दिख रहा है. नेगेटिव 4250 मतलब योर क्रेडिट साइड इज मोर. देखो आपने डेबिट को ऐड किया था और क्रेडिट को माइनस किया था, सो आपका नेगेटिव आ रहा है, मतलब क्रेडिट इज मोर. तो क्रेडिट को क्लोज करने के लिए आप डेबिट करोगे, और आई वुड से क्रेडिट इज मोर मतलब आपका प्रॉफिट है, तो प्रॉफिट कहाँ पे जाता है, रियलाइजेशन के डेबिट में दिखता है. सो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट, यू कैन इवन प्रिपेयर द रफ टी एंड चेक. अगर आप टी बनाते हो तो इट वुड बी समथिंग लाइक दिस, डेबिट 144,500, क्रेडिट 49,000, क्रेडिट 101,750, डेबिट 2,000. सो यहाँ पे आप देखोगे स्टिल यू विल गेट द बैलेंसिंग फिगर, चेक कर लो 49,000 प्लस 101,750 माइनस 144,500 माइनस 2,000, यू गेट 4250. तो ये रियलाइजेशन में डेबिट हो रहा है, तो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट, एंड दिस इज योर प्रॉफिट विच विल बी ट्रांसफर टू बी इज कैपिटल. तो ए में लॉस आ रहा था बट बी में प्रॉफिट आ रहा है, 4250
50 being profit on realization transferred to capital. Don't forget to write the narrations. And our last, settlement of PC. So sixth, A and B debit है, तो उसको credit close करने के लिए credit करना पड़ेगा, and capital को मिलेगा, तो capital में debit, but we'll say B's capital account, से यहाँ पे आ जाएगा, B's capital account debit to A and B LLP account. कितना PC था? 101750 गाइस. ये क्या हो रहा है, यहाँ पे आपने ड्यू किया तो डेबिट हुआ, बट व्हेन द फॉर्म इज गिविंग यू पीसी तो ये रिसीट का एंट्री हो रहा है, ये सेटलमेंट का एंट्री हो रहा है, मतलब ये ड्यू कर ले डेबिट हुआ तो सेटलमेंट के लिए क्रेडिट हो जाएगा, एंड दिस विल बी रिसीव्ड इन योर कैपिटल अकाउंट, क्योंकि उतना कैपिटल में मिलेगा. सो बींग सेटलमेंट ऑफ परचेज कंसिडरेशन, एंड इसके बाद आपका कैपिटल अकाउंट क्लोज होना चाहिए, मतलब योर डेबिट एंड क्रेडिट शुड गेट टैली. सो डेबिट क्रेडिट यहाँ पे चेक करो, सबसे पहले तो ओपनिंग क्रेडिट बैलेंस है तो 95,500 मैंने क्रेडिट से स्टार्ट किया, तो क्रेडिट वाला ऐड करते जाना, डेबिट वाला माइनस. यहाँ पे कैपिटल नहीं है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे देखो क्रेडिट हो रहा है, मतलब मैं क्रेडिट में क्रेडिट ऐड कर दूंगी. सो 95,500 विच इज योर ओपनिंग बैलेंस प्लस 2,000, यू कैन इवन प्रिपेयर द रफ टी, प्लस ये भी क्रेडिट हो रहा है तो 4,250, एंड अभी ये डेबिट हो रहा है तो माइनस 101,750, सो दैट बिकम जीरो, मतलब आपके यहाँ पे बी का कैपिटल भी क्लोज हो गया. सो गाइस ये सेलिंग का बुक समझा, क्या करना था, सिर्फ असेट्स लाइबिलिटी ट्रांसफ़र करो, पीसी ड्यू करो, अगर कोई लाइबिलिटी टेक ओवर नहीं हो रही है तो वो कैपिटल को दे दो, सिमिलरली अगर कोई असेट्स टेक ओवर नहीं होता देगा तो भी वो कैपिटल में ट्रांसफ़र कर दो. असेट्स अगर ट्रांसफर करना होता तो वी वुड हैव पास द एंट्री एज कैपिटल टू रियलाइजेशन, एंड लाइबिलिटी पास ट्रांसफर करनी थी तो एंट्री था रियलाइजेशन टू कैपिटल. असेट लाइबिलिटी ट्रांसफर कर दी, उसके बाद रियलाइजेशन का प्रॉफिट लॉस निकालो, ट्रांसफर टू कैपिटल, फाइनली जो पीसी आपने ड्यू किया था वो रिसीव करो इन योर कैपिटल, एंड योर कैपिटल अकाउंट शुड गेट क्लोज. क्यों क्लोज होना चाहिए, उसको जितना पीसी मिलना था उसको ये फॉर्म देने के लिए या अपने ओनरशिप का जितना पैसा मिलना था वो मिल गया पीसी का. सो नाउ योर कैपिटल अकाउंट इज ऑल्सो क्लोज्ड. ये समझ में आया? सो नेक्स्ट विल स्टार्ट विद द बैलेंस शीट ऑफ ए एंड बी एल एल पी. सो यहाँ पे आ जाएगा मिसेस ए एंड बी एल एल पी स्टेटमेंट ऑफ असेट्स एंड लाइबिलिटीज एज ऑन 1/1/2018, क्योंकि आपको दिया था कि दे वॉन्ट टू फॉर्म एल एल पी फ्रॉम 1/1/18, तो ये 1/1/18 जो, क्योंकि आपको बोला था दे वॉन्ट टू फॉर्म एल एल पी फ्रॉम 1/1/18. अभी यहाँ पे यू विल फर्स्ट प्रिपेयर द फॉर्मेट एंड देन विल प्रिपेयर द नोट्स. क्या कर रहे हो आप, एल एल पी का बैलेंस शीट बना रहे हो. गाइस अगर एल एल पी का एंट्रीज होता तो हम लोग ने प्रीवियस सेशन में डिस्कस किया है परचेजिंग का एंट्रीज, असेट्स टू लाइबिलिटीज टू पी सी. यहाँ पे जितना असेट माइनस लाइबिलिटी था उतना ही पी सी था, तो गुडविल कैपिटल रिजर्व तो आएगा नहीं. एंड कैश इंट्रोड्यूस का एंट्री होता तो वी वुड हैव पास द एंट्री इज कैश टू कैपिटल, और कैश विदड्रॉन का एंट्री होता तो एंट्री हो जाता था कैपिटल टू कैश अकाउंट. ओके, बट इसके बदले फ्रॉम दिस वर्किंग नोट इटसेल्फ आप पूरा बैलेंस शीट बना सकते हो. अभी देखो, यू हैव कैपिटल तो कॉन्ट्रीब्यूशन आ जाएगा, लाइबिलिटीज में यू हैव क्रेडिटर्स फॉर परचेजेस एंड बिल्स पेबल तो दोनों क्रेडिटर्स में चला जाएगा. असेट्स में आपके पास है फिक्स असेट्स, इन्वेस्टमेंट्स हैं, लोन्स एंड एडवांसेस नहीं है, इन्वेंट्रीज डेटर्स कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है. सो इतना आपका फॉर्मेट बन गया. तो फर्स्ट आपका क्या आ जाएगा, कॉन्ट्रीब्यूशन एंड लाइबिलिटीज. जैसे पूरे चैप्टर के लिए फॉर्मेट तो आना जरूरी है, उसके बिना तो आपका एक भी सम नहीं होगा. उसमें फर्स्ट आता है आपका पार्टनर्स फंड्स में ए कॉन्ट्रीब्यूशन रिसीव्ड. अभी यहाँ पे रिजर्व्स एंड सरप्लस तो है नहीं तो वो तो नहीं आएगा. सो नेक्स्ट कमिंग टू सेकेंड लायबिलिटीज. लायबिलिटीज में सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड लोन नहीं है, शॉर्ट टर्म बोरिंग नहीं है, बट यू हैव क्रेडिटर्स. सो ए क्रेडिटर्स / ट्रेड पेएबल. उसके बाद अदर लाइबिलिटी और प्रोविजंस वगैरह कुछ नहीं है, सो यू कैन जस्ट टोटल दिस. सेकेंड
असेट्स, असेट्स में फर्स्ट क्या आता है, ग्रॉस फिक्स असेट्स लेस डेप्रिसिएशन नेट फिक्स असेट्स. बट इफ यू सी यहाँ पे आपके पास ग्रॉस डेप्रिसिएशन वगैरह है नहीं, सो सीधा आई वुड से नेट फिक्स असेट्स या सिर्फ फिक्स असेट्स लिख सकते हो, और नेट के बदले भी इट वुड बी बेटर कि फिक्स असेट्स ही लिखते हैं. सो इन असेट्स विल से फिक्स असेट्स, फिक्स असेट्स के बाद अपने पास इन्वेस्टमेंट्स भी है. देखो ये एलएलपी कैसे बना, ए और बी को कंबाइन करके. सो जो असेट्स एंड लाइबिलिटीज ए और बी के पास है वही असेट्स एंड लाइबिलिटीज का यहाँ पे बन जाएगा, सिंपल. बाकी को और कुछ लेना नहीं है, और जो कैश इंट्रोडक्शन वाला होगा वो तो कैश बैंक में प्लस माइनस हो जाएगा. सो इन्वेस्टमेंट्स आ गया, लोन्स एंड एडवांसेस नहीं है. देन इन्वेंट्रीज, डी डेटोज, ट्रेड रिसीवेबल, उसके बाद कैश एंड कैश इक्विवेलेंट. एंड दिस इज ऑल्सो वेरी सिंपल टू प्रिपेयर बिकॉज आपने ऑलरेडी पी सी के कैलकुलेशन में ये सारी चीज़ें करके रखी है, इन सबका टोटल करके रखा है, कितना असेट कौन सा असेट आ रहा है वो सब आपने करके रखा है. सो दिस इज वेरी सिंपल. स्टार्टिंग विद द कॉन्ट्रीब्यूशन रिसीव, तो मेरा नोट नंबर वन बन जाएगा फर्स्ट कॉन्ट्रीब्यूशन रिसीव. सो इन दिस कॉन्ट्रीब्यूशन रिसीव आपके पास क्या क्या है, ए और बी का कैपिटल आ जाएगा, ए एंड बी. ए और बी का कैपिटल देखो कितना करना था, दो उनका पीसी था 118 और ये 101 वाला, बट उनका कैपिटल करना था 2 लैक्स एंड 1 लैक. सो यू हैव टू ब्रिंग टू द कैपिटल इटसेल्फ 2 लैक्स एंड 1 लैक. सो दिस विल बिकम 3 लैक्स जो एज पर अग्रीमेंट होना चाहिए था. सो कॉन्ट्रीब्यूशन रिसीव्ड इज 3 लैक्स. यहाँ पे हम लोग साथ में ही करते जा सकते हैं बिकॉज ये कोई एडजस्टमेंट्स वगैरह तो है नहीं, सीधा सीधा पीसी के ऊपर से अपना ये बैलेंस शीट और नोट्स बन रहा है. सेकेंड क्रेडिटर्स आर ट्रेड पेएबल, तो उसका नोट 2 बन जाएगा क्योंकि 2 आइटम्स है उसमें, क्रेडिटर्स स्लैश ट्रेड पेएबल. सो इन दैट वी हैव क्रेडिटर्स फॉर परचेजेस and we also have bills payable. Now see, creditors for purchases A का 110,000 है और इसका 47,000 है, but जब हम लोग incorporate कर रहे हैं तो हम लोग A और B दोनों को कर रहे हैं, so we'll take the total. So that is why it is always preferable कि आप total का column तब भी बना दो, because आपको total assets ले लेना है. तो टोटल कितना क्रेडिटर्स को परचेज आ रहा है, 1,57,000. सो आपको वापस यहाँ पे टोटल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. एंड बिल्स पेएबल में कितना आ जाएगा, 12,500. सो टोटल करो ये कितना आ रहा है, 1,57,000 + 12,500. सो दिस कम्स टू 1,69,500. So, यहाँ पे आ जाएगा 169,500. उसके बाद यू हैव फिक्स्ड असेट्स, तो नोट 3 फिक्स्ड असेट्स. फिक्स्ड असेट्स में सिर्फ एक ही है, दैट इज फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स, बट फिर भी नोट तो बनाने का क्योंकि नाम तो पता चलना चाहिए कि फिक्स्ड असेट्स कौन सा है, एंड वो नाम आप यहाँ पे तो नहीं लिख सकते, तो आपको नोट में ही लिखना पड़ेगा फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स. फर्नीचर फिक्स्चर्स कितना है टोटल ले लो, सो दिस इज 2 + 1,766, 3,766. ये आपका 1,766 था, हाँ, सो 3,766 हो गई है, हम लोग ने गलती से 3,760 लिखा है. सो यहाँ पे आ जाएगा 3,766 आपका फिक्स्ड असेट्स, और कोई है नहीं तो टोटल इज अगेन 3,766, यहाँ पे डाल दो 3,766. उसके बाद इन्वेस्टमेंट, नाउ इन्वेस्टमेंट मीन्स इन्वेस्टमेंट, तो आपको नोट बनाने की जरूरत नहीं क्योंकि कोई डिस्क्रिप्शन तो है नहीं, सो सीधा इन्वेस्टमेंट में लिख सकते हैं 1,000. उसके बाद इन्वेंट्रीज, इन्वेंट्री मतलब योर स्टॉक, तो स्टॉक में भी नोट बनाए बिकॉज इन्वेंट्री मीन्स स्टॉक, तो वापस उसका कोई नोट बनाने की जरूरत नहीं है. 252,300, 252,300. डेटर्स,
डेटर्स में अगेन यू कैन डायरेक्टली राइट एज सन्ड्री डेटर्स 111450, सो 111450. गाइस अभी यहाँ पे कैसा था कि एक ही आइटम थी जिसका हेडिंग और उसका डिस्क्रिप्शन सेम है. यहाँ पे हेडिंग था, मतलब एक ही आइटम है बट हेडिंग और डिस्क्रिप्शन अलग है, तो नोट बनाना है. बट लास्ट आपको कैश एंड कैश इक्विवेलेंट रहा तो बनाना ही पड़ेगा बिकॉज उसमें दो आइटम्स हैं. सो फोर्थ कैश एंड कैश इक्विवेलेंट. सो एक तो आ जाएगा आपके पास कैश एट बैंक. नाउ गाइस दिस इज इम्पोर्टेंट ओवर हियर. जब ये कर रहे हो कैश एट बैंक है कितना आपके पास, तो सी कैश एट बैंक इज 20,500 बट उसके अलावा मिस्टर ए को कैश लेके आना है, कैश इंट्रोड्यूस करना है फॉर हिज कैपिटल ऑफ 2 lakhs अगेंस्ट हिज पीसी ऑफ 118987. ही हैड टू ब्रिंग कैश ऑफ 81013. सो यहाँ पे ऐड हो जाएगा 81013 एंड जो बी विड्रॉ कर रहा है तो वो यहाँ से माइनस हो जाएगा 1750. समझ में आया? तो जो इंट्रोड्यूस करना है वो कैश में ऐड कर दो कैश टू कैपिटल, एंड जो माइनस करना है वो कैश से लेस कर दो कैपिटल टू कैश. तो ये करो कितना आ रहा है 20,500 प्लस 81013 माइनस 1750. सो दैट कम्स टू 99763. ऑल्सो यू हैव कैश इन हैंड. गाइस जनरली इट इज ऑलवेज अज्यूम कि ये सारा ट्रांजेक्शन थ्रू बैंक हो रहा है, इसलिए मैंने बैंक में किया. इन हैंड इज 1221. सो ये टोटल करो कितना आ रहा है प्लस 1221. सो इट कम्स टू 100984. बस अभी हो गया अपना. यू हैव टू जस्ट टेली 100984. असेट्स लाइबिलिटीज आ गए, टोटल करो. पहले इसका करूँ 100984 प्लस 111450 प्लस 252300 प्लस 1000 प्लस 3766. सो इट इज़ 4,69,500. ऊपर भी चेक करो 3 lakhs प्लस 169,500. सो दिस अगेन 469,500. सो इवन विदाउट द जर्नल एंट्री आप आराम से बैलेंस शीट बना सकते हो, प्रोवाइडेड आप पीसी का कैलकुलेशन बनाकर करो. गाइज दिस टू थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. ए और बी का पीसी का भले जितना भी कैपिटल हो बट क्योंकि अग्रीमेंट के हिसाब से 2:1 बोला था तो वो कैपिटल करो, और उसका जो एडजस्टमेंट कैश थ्रू करना पड़ रहा है वो आप कैश में एडजस्ट कर लो. बाकी सारी थिंग्स तो वो नॉर्मल थी, उससे अच्छे सारे एडजस्टमेंट्स हम लोग ने बैलेंस शीट में किए. ठीक है, चलो ये समझ में आया. दो सोल ट्रेडर्स मिलकर बन गए एक कंबाइंड LLP. दे कैन इवन आस्क यू लेजर अकाउंट्स ऑन दिस, ओके. दे कैन आस्क यू कैपिटल अकाउंट, रियलाइजेशन अकाउंट. सो इंस्टेड ऑफ जर्नल एंट्री यू कैन ईजिली प्रिपेयर द लेजर अकाउंट. गाइस समझा? चलो ये कॉपी करो गाइस. दिस वॉज योर क्वेश्चन नंबर 9.